निर्माण कार्य में सुस्त गति की वजह से बालाघाट स्थित गर्रा रेलवे ओवरब्रिज से आवागमन शुरू होने में अभी समय लग सकता है। जानकारी मिल रही है कि 15 मई 2026 तक इस रेलवे ओवरब्रिज से आवागमन शुरू हो सकता है। वहीं दूसरी ओर आपको बता दें कि रेलवे के ऊपर के पोर्शन का काम अभी बाकी है, इसलिए जानकारी एक और यह भी मिल रही है कि इस पोर्शन के काम को गति प्रदान करने के लिए एक बार फिर गर्रा रेलवे फाटक को पूरी तरह से बंद किया जा सकता है। हालांकि इसकी अभी आधिकारिक पुष्टि नहीं हुई है। दूसरी तरफ इस रेलवे ओवरब्रिज का इलेक्ट्रिफिकेशन का काम अभी शुरू नहीं हुआ है, जिस काम को अभी करने में और समय लगेगा, जिस कारण यही उम्मीद है कि शायद 15 मई 2026 तक इससे आवागमन शुरू हो सकता है।